दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे शो के बारे में जिसमें छोटे से लेके मोटा, गोरे से लेके काला, एक हाथी जितनी पावर रखने वाले से लेकर एक 1.5 पसली वाला और इन दोनों टिकटॉकियों से लेकर 5 रियलिटी शोज जीतने वाला और सिस्टम की गैंग से इन दोनों छोटे छोटे नमूनों से लेकर हरियाणा की सबसे चहेती सपना चौधरी तक, मतलब कि 50 भिन्न भिन्न प्रकार के जंगली जानवर हैं जो आपस में कुत्तों की तरह लड़ेंगे। बेसिकली शो में जो 50 जंगली जानवर हैं वो बिग बॉस, रोडीज, खतरों के खिलाड़ी और राइज एंड फॉल, मतलब कि बहुत सारे रियलिटी शोज के कंटेस्टेंट उठाए हैं जिन्हें सभी लोग भूल चुके हैं, लेकिन मैं याद दिलाऊंगा।